भाजपा स्थापना दिवस पर सेवा का संकल्प। आज भारतीय जनता पार्टी के 47वें स्थापना दिवस के गौरवशाली अवसर पर पुरानी इटारसी नगर मंडल उपाध्यक्ष श्रीमती रीना डोंगरे डोईफोड़े जी द्वारा अपने निवास पर मातृशक्ति के साथ पार्टी का ध्वज फहराया गया। सिर्फ उत्सव ही नहीं बल्कि नर सेवा ही नारायण सेवा के ध्येय को सार्थक करते हुए न्यू यार्ड शांति नगर में बढ़ती गर्मी को देखते हुए पक्षियों के लिए मिट्टी के जलपात्र वितरित किए गए। इस नेक कार्य में श्रीमती अंकिता चौबे, संगीता सूर्यवंशी, मीना लोहार, मोनिका चौहान, छाया सोलंकी, रचना पटेल, छाया धुर्वे एवं निशा अहिरवार सहित समस्त मातृशक्ति की गरिमामयी उपस्थिति रही।